तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसको शॉर्ट में यूपीपीएससी बोलते हैं। कंप्यूटर असिस्टेंट ऑनलाइन फॉर्म 2025। यहाँ पे देख सकते हैं आप एप्लीकेशन डेट यहाँ पे देखिए शुरू होने वाला है, जो कि 1 जुलाई 2025 से लेकर 1 अगस्त 2025 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे करेक्शन का लास्ट डेट यहाँ पे दे दिए गए 8 अगस्त 2025 से पहले आपको करेक्शन कर लेना है। एग्जाम डेट यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। एडमिट कार्ड एग्जाम से पहले मिलेगा और रिजल्ट में यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया। एप्लीकेशन फी की बात करें तो यहाँ पे देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 105 रुपये, SC ST के लिए 65 रुपये, और जो PS कैंडिडेट हैं उनके लिए 25 रुपये, जो विकलांग है उनके लिए 25 रुपये देंगे। उसके बाद एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे देखिए 18 से लेकर 40 साल के बीच के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और टोटल पोस्ट यहाँ पे 13 है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आना है। उसका देखिए यहाँ पे कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्वायरमेंट 2025 मोड ऑफ सिलेक्शन। रिटन एग्जाम होगा पहले, उसके बाद हिंदी टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपका पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद मेडिकल एग्जाम होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए अप्लाई ऑनलाइन के सामने यहाँ पे क्लिक हेयर का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करके इस फॉर्म को अप्लाई कर लेना है। लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें।